আমি কাশ্মীরে পোস্টেড ছিলাম দুটো বছর কাশ্মীরে থেকেছি আমি এর প্রতিটা কোনা জানি পেহেলগাম মিনি সুইজারল্যান্ড আমি নিজেও দেখেছি বদলা প্রধানমন্ত্রী নেবেন আমি জানি কিন্তু আমার মনে হয় না আর এয়ারস্ট্রাইক বা দ্বিতীয় উড়ি করে কোনো লাভ আছে এবার প্রকাশ্যে যুদ্ধ ঘোষণা করা উচিত যে রকম অন্য দেশগুলো নিজেদের দেশকে বাঁচাতে করেছে যেমন ফিলিস্তিনের বিরুদ্ধে ইসরায়েল করেছে এবার পাকিস্তানের বিরুদ্ধে ভারতেরও যুদ্ধ ঘোষণা করা উচিত এই কথা আমরা বলছি না এই কথা বলেছেন ভারতের মহিলা মেজর খুশবু পাটানি তিনি বলেন আমি কাশ্মীরে পোস্টেড ছিলাম দুটো বছর কাশ্মীরে থেকেছি আমি এর প্রতিটা কোনা জানি পেহেলগাম মিনি সুইজারল্যান্ড আমি নিজেও দেখেছি বদলা প্রধানমন্ত্রী নেবেন আমি জানি কিন্তু আমার মনে হয় না আর এয়ার স্ট্রাইক বা দ্বিতীয় উড়ি করে কোনো লাভ আছে এবার প্রকাশ্যে যুদ্ধ ঘোষণা করা উচিত যেরকম অন্য দেশগুলো নিজেদের দেশকে বাঁচাতে করেছে যেমন ফিলিস্তিনের বিরুদ্ধে ইসরায়েল করেছে এবার পাকিস্তানের বিরুদ্ধে ভারতেরও যুদ্ধ ঘোষণা করা উচিত যদিও আমরা ভারতীয়রা যুদ্ধ চাই না আমি শান্তি চাই আমরা যুদ্ধে যেতে পছন্দ করি না আমরা আলোচনার মাধ্যমে বিষয়টা সমাধান করতে চাই কারণ আমরা মহাভারতকে মানি কৃষ্ণ কতবার কত কিছু বুঝিয়েছেন কিন্তু পাকিস্তান মহাভারতের কৌরব হতে চাইলে কিছু করার নেই তাহলে তো মহাভারত হবেই যারা এই বিষয়কে সমর্থন করেন তাদেরও মেনে নেওয়া উচিত নয় এই রকম সন্ত্রাসী পরিস্থিতিকে কাশ্মীরে যেতে চাইবেন কে আমাদের মাথা সন্ত্রাসবাদ নিয়ে মাথা খারাপ করার দরকার নেই এটা করেছে পাকিস্তান আর্মি ভারতের যোগ্য জবাব দেবে ভারত সেনাবাহিনী ভারতীয় সেনাবাহিনী তৈরি আছে শুধু অর্ডার পাওয়ার অপেক্ষা ভারতকে হালকাভাবে নেওয়া উচিত নয় ভারত সব ধর্মের মানুষকে ভালোবাসে সত্তর বছরের উপর আলাপ আলোচনা হয়ে গেছে আর আলোচনার প্রয়োজন নেই আপনারা নিজেদের লোকেদের বোঝান আমাদের জ্ঞান দিয়ে লাভ নেই যারা ভারতীয়দের জানে শেষ করেছে তাদেরও শেষ করার সময় এসে গেছে কি বলেছেন খুশবু পাটানি শোনাবো আপনাদের শুনুন It is not terrorist, I'm telling you guys. I have lived in Kashmir for two years. For two years, I've served in army. I Pahalgam. आई हैव सीन फरकिया गली आई हैव सीन लॉर्ड ऑफ प्लेसेस इन कश्मीर सब चप्पा चप्पा देखा हुआ है मेरा एंड ये तो स्पेशली जो पहलगाम है इसको तो भाई वो स्विट्जरलैंड टाइप का कुछ रहता है यहाँ पर मिनी स्विट्जरलैंड विट्जरलैंड कुछ कहते हैं इसको एंड आई थिंक मैंने इसको दिखा भी है बहुत ओपन ग्राउंड बहुत बड़े बड़े ग्राउंड है यहाँ पर ये जो मैटर है ना अब जो इन्होंने अब इन्होंने छेड़ दिया है अब ये मैटर है कि आई एम श्योर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर आई एम वेरी श्योर वो तो बदला होना ही होना है बट मुझे लगता है कि अब कब तक हम एयर स्ट्राइक करते रहेंगे और फिर एक और उड़ी होगा मुझे लगता है कि अब ये प्रॉपर वॉर हो जानी चाहिए जैसे कि दूसरे देश करते हैं अपने देश को बचाने के लिए जैसे इसराइल ने किया और गाजा पे और पेलेस्टीन पे कर दिया या रशिया कर रही है यूक्रेन पे तो अब इंडिया को भी कर देना चाहिए पाकिस्तान पे कोई भी भाईबंदी ना हो अभी इस वक्त क्योंकि जब देखिए वॉर जब तक ना पहुंचे तो हम तो जो भारतीय हैं ना हम लोग हम लोग बड़ा हम लोग का दिल बड़े नरम होते हैं जनरली हम लोग वॉर पे जाते नहीं हैं बाकी लोग तो सब बॉर शोर देते हैं बॉम्बॉम गिरा देते हैं भाई हमारे वहाँ ऐसा नहीं है हम लोग इंतजार करते हैं कि कोई बात नहीं नेगोशिएट करोट बिकॉज हम ना वी आर द दॉलोअर्स महाभारत कृष्ण ने कितना कन्विंस किया था कि वॉर ना हो ना हो ना हो बट अगर ये कौरव करना ही चाह रहे हैं आप समझ रहे मेरी बात जब ये आप रेडी हैं तो महाभारत होनी चाहिए और इन सबका संहार होना चाहिए और वो हर एक एंटी नेशनल इंसान का भी संहार होना चाहिए जो इन चीजों को सपोर्ट करता है अभी आप खुद देखिए जिस लेवल का डेवलपमेंट कश्मीर में हो रहा था जो पहलगाम में जो लोकलाइट्स हैं नो मैटर ऑफ द रिलीजन बट जिस भी रिलीजन के वो है वहां पर उनका तो खत्म सब कुछ कौन आ रहा है कौन सा टूरिस्ट आ रहा है भैया आप कभी भी मर सकते हो अभी तो अमरनाथ की यात्रा भी शुरू हो जाएगी कौन आ रहा है कितना खतरा है मरने का खतरा है कौन आएगा आप बताओ हो गई इकोनॉमी डाउन सो हम इसको ज़्यादा टेररिस्ट वेररिस्ट करके अपने आप को दिमाग अपना खराब ना करें इट इज पाकिस्तान आर्मी ठीक है और हमारी जो फौज है वो वेल इक्विप्ड है वेल well ट्रेनड है ऑर्डर मिलने की तैयारी होनी चाहिए और इन चीज़ों को लाइटली नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये तो इनका तो इनका तो जिहाद ही है पूरा पूरा गेम और ये भारतीयों को पसंद नहीं करते चाहे वह कोई भी रिलीजन धर्म के हो मैं बता रही हूँ सो अभी यहाँ पर इतना ये सोचना कि यार ये ये हम सब कर लेंगे ये कर लेंगे वो कर लेंगे नेगोशिएट पे सत्तर साल से ऊपर हो गया चल रहा है अभी अभी लेट्स मतलब uh, इनका खत्म करो अभी है. कोई भी है कोई भी प्यार व्यार बोल रहा है तुम अपने पहले लोगों को समझाओ कि क्या होता है पहले अच्छी तालीम दो उनको उसके बाद जाके हमें ज्ञान देना कि क्या है क्या नहीं है मुझे आई एम फ्यूरियस एंड माय ब्लड इज बर्निंग एंड इट्स बॉइलिंग द वे दे हैव किल्ड इनोसेंट लाइव्स एंड देयर लाइफ शुड आल्सो बी नाउ मेजर खुशबू पठानी माय ब्लड इज बर्निंग এবং তিনি বলছেন যে এবারে বদলা নেওয়ার সময় এসে গেছে তিনি বলছেন আমি জানি প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী তিনি বদলা নেবেন কিন্তু এয়ার স্ট্রাইক বা মতন আর দরকার নেই এবারে সরাসরি অ্যাটাক পাকিস্তানের উপর সত্যি মেজর খুশবুর এই ভিডিও তার এই বক্তব্য শুনলে রক্ত গরম হবেই তিনি পরিষ্কার বলছেন যে একটাই ফান্ডা সেটা হচ্ছে জিহাদ আর এটা হচ্ছে পাকিস্তান আর্মি দ্বারা সংগঠিত একটা প্ল্যান টেরোরিজম তো আছে ঠিক আছে সেটা একরকম কিন্তু এটা পুরোপুরি পাকিস্তান আর্মির কারসাজি পেহেলগামের জনপ্রিয় ম্যাগি পয়েন্ট বা মিনি সুইজারল্যান্ডের ভেসারনের মাঠ এলাকায় পর্যটকদের উপরে হামলা চালায় জঙ্গিরা এবং সেইটা নিয়েই সরব হয়েছেন খুশবু পাটানি তিনি কি বলেছেন আরও একবার শোনাবো ইন্ডিয়ান আর্মির এই মেজরের বক্তব্য ইট ইজ নোট টেরেস্ট অ্যান্ড ডেলিং ইউ গাইস আইভ লেভড এন কাশ্মীর ফু ইয়ার্স for two ইয়ার্স আই সার্ভড এন আর্মি আজ এন পেলগাম आई हैव सीन फरकिया गली आई हैव सीन ऑफ प्लेसेस इन कश्मीर सब चप्पा चप्पा देखा हुआ है मेरा एंड ये तो स्पेशली जो पहलगाम है इसको तो भाई वो स्विट्जरलैंड टाइप का कुछ रहता है यहाँ पर मिनी स्विट्जरलैंड व्जरलैंड कुछ कहते हैं इसको एंड आई थिंक मैंने इसको दिखा भी है ओपन ग्राउंड बड़े बड़े ग्राउंड है यहाँ पर ये जो मैटर है ना अब जो इन्होंने अब इन्होंने छेड़ दिया है अब ये मैटर है कि आई एम श्योर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर आई एम वेरी श्योर वो तो बदला होना ही होना है बट मुझे मुझे लगता है कि अब कब तक हम एयर स्ट्राइक करते रहेंगे और फिर एक और उरी होगा मुझे लगता है कि अब ये प्रॉपर वॉर हो जानी चाहिए जैसे कि दूसरे देश करते हैं अपने देश को बचाने के लिए जैसे इसराइल ने किया और गाजा पे और पेलेस्टीन पे कर दिया या रशिया कर रही है यूक्रेन पे तो अब इंडिया को भी कर देना चाहिए पाकिस्तान पे कोई भी भाईबंदी ना हो अभी इस वक्त क्योंकि जब देखिए वॉर जब तक ना पहुंचे ये तो हम तो जो भारतीय हैं ना हम लोग हम लोग बड़ा हम लोग का दिल बड़े नरम होते हैं जनरली हम लोग वॉर पर जाते नहीं है बाकी लोग तो सब वॉर शॉर करते हैं बॉम्बॉम गिरा देते हैं भाई हमारे वहाँ ऐसा नहीं है हम लोग इंतजार करते हैं कि कोई बात नहीं नेगोसिएट करोश बिकॉज हम ना वी आर द दर्स महाभारत कृष्ण ने कितना कन्विंस किया था कि वॉर ना हो ना हो ना हो बट अगर ये कौरव करना ही चाह रहे हैं आप समझ रहे मेरी बात जब ये आप रेडी हैं तो महाभारत होनी चाहिए और इन सबका संहार होना चाहिए और वो हर एक एंटी नेशनल इंसान का भी संहार होना चाहिए जो इन चीजों को सपोर्ट करता है अभी आप खुद देखिए जिस लेवल का डेवलपमेंट कश्मीर में हो रहा था जो पहलगाम में जो लोकलाइट है नो मैटर ऑफ द रिलीजन बट जिस भी रिलीजन के वो है वहां पर उनका तो खत्म सब कुछ कौन आ रहा है कौन सा टूरिस्ट आ रहा है भैया कभी भी मर सकते हो अभी तो अमरनाथ की यात्रा भी शुरू हो जाएगी कौन आ रहा है कितना खतरा है मरने का खतरा है कौन आएगा आप बताओ हो गई इकोनॉमी डाउन सो हम इसको ज्यादा टेररिस्ट वेररिस्ट करके अपने आप को दिमाग अपना खराब ना करें इट इज पाकिस्तान आर्मी ठीक है और हमारी जो फौज है वो वेल इक्विप्ड है वेल well ट्रेन्ड है ऑर्डर मिलने की तैयारी होनी चाहिए और इन चीज़ों को लाइटली नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये तो इनका तो इनका तो जिहाद ही है पूरा पूरा गेम और ये भारतीयों को पसंद नहीं करते चाहे वह कोई भी रिलीजन धर्म के हो मैं बता रहा हूँ सो अभी यहाँ पर इतना ये सोचना कि यार ये ये हम सब कर लेंगे ये कर लेंगे वो कर लेंगे